अरे जल्दी जल्दी खाओ, घर पे भी चलना है। हाँ कृषा, अरे जल्दी जल्दी करो। क्या सोच रही हो? कुछ भी नहीं सोच रही हो? ट्रेन पे बैठना है तो इसको खाओगी तब तो ट्रेन पे बैठोगी ना। ट्रेन अगर जल्दी नहीं करोगे तो ट्रेन छूट जाएगा ना। इधर देखो, जल्दी जल्दी खाओ तब चलो ट्रेन पे बैठा हूँ, नहीं तो ट्रेन छूट जाएगा ना। ट्रेन पे बैठना है तो जल्दी करो।